हेलो दोस्तों, मैं हूं रोहन और आज आपका स्वागत है मेरे चैनल पेट केयर इन्फो में। तो आज का हमारा टॉपिक है कि हम बजी ब्रीडिंग बॉक्स कैसे बनाएं। तो मैं आपको बजी ब्रीडिंग बॉक्स बना के बताऊंगा और ये बताऊंगा कि उसमें कैसे सेटिंग करें कि जिससे आपकी बजी की ब्रीडिंग अच्छी हो और वो उसके अच्छे जल्दी फर्टाइल हो जाए। तो बने रहिए मेरे साथ। मैं हूँ रोहन और प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर माई चैनल। तो हमको इस साइज का बॉक्स ले लेना है। आप देख सकते हैं ये फ्लिपकार्ट का बॉक्स है। इसमें मैंने पता नहीं क्या मंगाया था। आप इस बॉक्स को देख सकते हैं। इस साइज के बॉक्स को हमको ले लेना है। फिर मैं जहाँ जहाँ बताऊँगा वहाँ वहाँ पे भी कट कर देना है। मैं आपको वहाँ पे सर्कल ड्रॉ करके दिखा दूँगा, वहाँ वहाँ कट कर देना है। तो हमको एक कट यहाँ का लेना है। आप देख सकते हैं मैंने पेन से ड्रॉ किया है। एक कट यहाँ कर देना है और एक कट करना है हमको यहाँ पे। आप देख लीजिए यहाँ करना है। यहाँ पे हमको इसलिए करना है जिससे हम देख सकेंगे हमारी जो बजीज हैं वो कैसी हैं, क्या कंडीशन है, कोई दिक्कत तो नहीं है और हम उनके एग देख सकें। इसलिए हमको एक ऊपर कट करना है और यहाँ कट करना है जिससे वो यहाँ से आ जा सके। तो मैं आपको कट कर दिखा दूंगा, फिर मैं आपको इसके बाद बताऊंगा कि कैसे आपको क्या करना है जिससे उसके एग इनफर्टाइल ना हो। तो आप लोग देख सकते हैं जैसे मैंने एक कट ऊपर कर दिया है और एक कट कर दिया है बगल में। तो ऐसा कट कर लेने के बाद हमको बॉक्स को अच्छे से बंद कर देना है जिससे बॉक्स में अगर बड़े घुसे तो बॉक्स खुल ना जाए। तो बॉक्स को टेप से अच्छे से सील कर देना है। मैं आपको सील करने के बाद दिखाऊंगा फिर क्या करना है। सो हेलो दोस्तों, मेरा बॉक्स तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। अब इस बॉक्स को पिंजरे के अंदर लगा देना है और फिर काम ख़त्म। इसके अंदर आप चाहें तो लकड़ी का बुरादा भर दें, नहीं तो भूसा भर के